अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इलेक्ट्रिक ऑलराउंडर में आपको खुशामदीद कहते हैं। गर्मियों का मौसम शुरू हो गया तो पंखों का भी आना शुरू हो गया। तो हमारे पास आज सीलिंग फ़ैन पाक फ़ैन का ये पंखा है 56 इंच का। तो इसको इंशाल्लाह आज हम आपको खोल कर भी दिखाएंगे और इसमें जो फॉल्ट है वो भी हम दूर करेंगे। लेकिन सबसे जो मेन मसला है वो पंखे को खोलना है। तो पंखे को कैसे खोला जाए, सबसे पहले तो हमने इसकी लूपें चेक करनी है कि इसकी लूपों में कोई फॉल्ट है। मेरे ख्याल में एक लूप शो नहीं कर रही। अब ये देखें, ये लूप इसकी शो कर रही है यहाँ पे एक, और जो एक लूप है वो शो नहीं कर रही। तो इंशाल्लाह पंखे को खोलकर इसको रिपेयर भी करेंगे और इंशाल्लाह आपको पंखा खोलकर भी दिखाएंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली मज़ीद अच्छी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलते हैं वीडियो की तरफ। अभी हमने क्या करना है, सबसे पहले ये जो हमारे पास डंडा है इसके यहाँ ये देखिए नीचे एक पिन लगी हुई है, ऊपर ये इसका एक नट लगा हुआ है बड़ा, ये भी हमने खोलना है। और ये एक पेच है, ये भी पहले हमने क्या करना है कि इसका जो लाक है, जो पिन लगी हुई है उनको खोल देंगे। पिन तो टूट गई इसकी क्योंकि जंग लगा हुआ है। इसको हम खोल देंगे। हमने ये नट भी खोल देना है और ये पेच भी खोल देना है। ये तीनों खोलने के बाद हमने डंडे को खोल लेना है, उतार लेना है इसको। अब हमने इसका ये देखिए ये नका है, इसका ये नका भी हमने खोल देना है। नके को खोलने के लिए नीचे एक पेज लगा हुआ है ये, और ये पिन भी निकाल देनी है हमने। ये अभी हम पिन निकाल रहे हैं इसकी। ये पेज भी हमने खोल देना है। पेज खोलने के बाद ये 3 पेज लगे हुए हैं, ये 3 पेज भी हमने खोल देने हैं। पेज खोलने से पहले हमने यहाँ पे एक निशान लगा देना है ताकि जब हम दोबारा इसकी फिटिंग करें तो ये हमारा जो पंखा है, इसकी जो कप है, बिल्कुल अपनी लाइन पे आ जाए, सीधे आ जाए। ये हमने इसके ऊपर ऐसे निशान लगा देना है। ये पेज हमारे खोल चुके हैं। अभी हमने क्या करना है कि यहाँ से ये जो कप है इसको भी खोल देना है। ये पिचकास हो रही है थोड़ी देर कि इसको आराम से हमने मारना है। ये ऐसे इसको खोल देना है। अब हमने इन कपों को आपस में अलग करना है। तो कपों को अलग करने के लिए शाफ्ट से भी इसको खोला जाता है, लेकिन एक पुदर अभी चाइना का आया हुआ है, वो इंशाल्लाह उस पुदर से भी हम खोलेंगे इसको। ये आप देख सकते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के इसमें नट लगे हुए हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के ये पुदर हैं। तो इनकी वजह से ये कप खोलते हैं। ये ज़बरदस्त चीज़ इन्होंने भेजी है, पहले ये चीज़ नहीं थी। तो क्योंकि अक्सर ऐसे जब हम कप खोलते थे शाफ्ट की वजह से ये कप अक्सर टूट जाया करते थे। तो अभी इन्होंने ये चीज़ बना के भेजी है और बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ भेजी है। तो इसको क्या करना है कि इसकी ये देखिए, ये सबसे पहले वाला नट इसके ऊपर बराबर आ गया। आपने चेक करना है कौन सा नट इसके ऊपर बराबर आता है। तो वो नट बराबर करके इसको इसमें डालकर रेंच से टाइट करना है। तभी हम इंशाल्लाह आपको खोल कर दिखाते हैं। इसको भी हम टाइट करेंगे, इसको भी हम टाइट करेंगे। यहाँ पे इस नट को इस जो पंखे के जो नीचे वाले कप की चूड़ी है उसमें टाइट कर देना है। इसको जहां तक टाइट होता है आप वहां तक इसको टाइट करें। ये टाइट हो गया। यहाँ पे ये देखें, ये मुकम्मल बैठ चुका है, ये देख सकते हैं आप। तो अभी क्या करना है कि इसमें हमने इसको टाइट करना है। ये जो नट है इसका, ये जो चूड़ी है, इसको हमने टाइट करना है इसमें। तो इससे ये पंखे का जो कप है वो खुल जाएगा। ये बहुत ही अच्छा पुलर है। इनका इन पंखों के जो कप है इनको खोलने के लिए बहुत ज़बरदस्त काम है। ये देखिए आप, ये देख लिया आपने, ये कप अलग हो गया इससे, और ये कप यहाँ से अलग हो गया। अब इस कप को अलग करने के लिए क्या होता था कि बाज़ लोग जो होते हैं वो इसको ऐसे ज़मीन पर मारते हैं पटक पटक कर, तो जिस वजह से ये कप यहाँ से भी टूट जाता है। तो इसको खोलने के लिए, इसको निकालने के लिए क्या करना है कि यहाँ पे ये देखें, जब ये देखिए आप, ये सुराख, ये जो 4 सुराख है, ये देखें, ये 4 सुराखों में किसी एक सुराख में भी आप जो नीचे हाउसिंग है, जो बैरिंग की जो हाउसिंग है, जो बैरिंग की सीट है, उसके बिल्कुल सीधा ऐसे निशान पे रख के आपने इसको बाहर निकालना है। ऐसे ज़रब देंगे तो ये बाहर जो कप है जो बैरिंग से आज़ाद हो जाएगा।
अब इसको हम खोलेंगे यहाँ पे, ये देखें ऐसे रख कर इसको खोल देना है, इसको मारना है, ज़रब देंगे हम आउज़न के ऊपर रख कर तो ये कप निकल जाएगा। अब आप ये देखें, ये हमने खोला, इसको मारा तो ये नीचे पहुंच आया। तो इसको क्या करना है कि फिर हमने नके को लूज़ करना है, आहिस्ता आहिस्ता इसको लूज़ करेंगे। जब लूज़ करते जाएंगे तो उसकी जगह बनती जाएगी और ये ऑटोमेटिक बाहर निकलता आएगा। ये देखिए, अभी आप इसको आराम आराम से मार सकते हैं ऐसे, ये देखिए इस तरह। ये निकल गया इसका कप। अब ये देखें, ये आप चेक कर सकते हैं कि इसको देखिए, ये चोटें यहाँ पे लगी इस जगह पे, ये देखा आपने, यहाँ पे चोटें लगी और ये जिसकी वजह से ये कप बाहर निकल आए, दोनों कप आज़ाद हो गए। तो ये हमारा जो पंखे के मुताबिक ये पहली वीडियो थी, इसका पार्ट हम 1 ये करेंगे, दूसरे पार्ट में इंशाल्लाह आपकी इसकी रिपेयरिंग करके दिखाएंगे, इसकी जो लूप शो नहीं करती। तो हमारे साथ जुड़ी रहिएगा। ये थी हमारी आज की वीडियो। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए इंशाल्लाह हम आपको दूसरी वीडियो इसकी लेके आएंगे, पार्ट 2 लेकर आएंगे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह आप सबका आमीन नासुरा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।